हेलो दोस्तों, मैं हूं अभिषेक और आप देख रहे हैं अभिषेक पोल्ट्री यूट्यूब चैनल। दोस्तों 2021 की शुरुआत हो गई है और 2021 में हमें नई तरीके से नए साल में नई सिरे से पोल्ट्री फार्मिंग की शुरुआत करनी है। ठीक है, जैसे कि आप सभी को पता है 2020 में कोरोना के चलते फरवरी महीने से बहुत सारे पोल्ट्री फार्मर भाइयों को मन मुताबिक रेट नहीं मिला। बहुत सारे पोल्ट्री फार्मर भाइयों ने बहुत ही सस्ते दामों में अपने मुर्गियों को बेच दिया। बहुत सारे पोल्ट्री फार्मर को लॉस हुआ। 2 से लेकर 3 महीने के पहले जैसे जैसे थोड़ी बहुत कोरोना की सिचुएशन सुधरती चली गई, 1 महीने से लेकर 1.5 महीने तक के बहुत ही अच्छा रेट पोल्ट्री फार्मर भाइयों को मिला। और फिर से अभी दिसंबर महीना निकल चुका है, जनवरी महीना 2021 का चालू हो गया है, लेकिन फिर भी ऑल ओवर महाराष्ट्र, ऑल ओवर इंडिया में जो देसी मुर्गियों की जो रेट है वो पूरी तरह से डाउन चल रहे हैं। कहने का तात्पर्य यह है कि पोल्ट्री फार्मिंग में प्रॉफिट कमाने के लिए 2021 के नए साल में हमें नई स्ट्रेटेजी को अपनाना पड़ेगा, तभी जाकर हम पोल्ट्री फार्मिंग में सक्सेसफुल तरीके से एक प्रॉफिट कमा सकते हैं। तो आज के इस वीडियो में हम उसी टॉपिक पर बात करने वाले हैं कि 2021 में किस तरीके से हम नई स्ट्रेटेजी को अपना के जो बाकी पोल्ट्री फार्मर इस्तेमाल नहीं कर रहे हैं उस स्ट्रेटेजी को हमें अपनाना है और हमारे बर्ड्स को अच्छे रेट में सेल करना है। ठीक है, तो आज के वीडियो काफी ज़्यादा इंफॉर्मेटिव होने वाला है। जो भी नए पोल्ट्री फार्मर है वो वीडियो को जरूर देखें। साथ ही साथ वीडियो के आगे ले जाने के पहले नए पोल्ट्री फार्मर भाई पीडीएफ ई बुक और हार्ड बुक का इंट्रो देख लीजिए, उसके बाद वीडियो के हम आगे बढ़ेंगे। पोल्ट्री बिजनेस करना चाहते हो तो वीडियो में दिखाई जाने वाला पोल्ट्री पीडीएफ ई बुक और पोल्ट्री हार्ड बुक एक बार अगर आप पढ़ लेते हो तो पोल्ट्री के रिलेटेड ब्रॉयलर पोल्ट्री फार्मिंग, देसी पोल्ट्री फार्मिंग और लेयर पोल्ट्री फार्मिंग की 90% जानकारी आपको मिल जाएगी। इस बुक में मैंने डिसीज, मेडिसिन, वैक्सीन और फीड मैनेजमेंट के अलावा चिक्स आने के पहले दिन से लेकर बड़े होने के बाद उनको बेचने तक इन सारी बातों को कवर किया है। पोल्ट्री पीडीएफ ई बुक और पोल्ट्री हार्ड बुक दोनों में भी सेम इंफॉर्मेशन दी गई है और ये दोनों भी बुक आपको हिंदी, इंग्लिश और मराठी भाषा में मिल जाएंगे। पीडीएफ ई बुक आपको मात्र 50 रुपये में मिल जाएगा और हार्ड बुक आपको 250 रुपये में मिल जाएगा अगर आप प्रीपेड 250 रुपये ऑनलाइन पे करके इस बुक को खरीदते हो तो। और अगर आप कैश ऑन डिलीवरी पे इस बुक को मंगवाना चाहते हो तो आपको 50 रुपये एक्स्ट्रा कैश कलेक्टिंग चार्जेस पे करना पड़ेगा। अधिक जानकारी के लिए या फिर इस बुक को खरीदने के लिए 91761143 इस व्हाट्सएप नंबर पर मैसेज कीजिए। बेसिक सा फंडा है दोस्तों, नए साल में हमें नए स्ट्रेटेजी को अपनाना पड़ेगा। अदरवाइज जो सिचुएशन अभी हम फेस कर रहे हैं रेट डाउन का देसी मुर्गियों का, यही सिचुएशन हम आगे भी फेस हमें करना पड़ सकता है। ठीक है, एक बात को आप नॉर्मल तरीके से समझ लीजिए कि पोल्ट्री फार्मिंग को जितने भी लोग होते हैं या फिर जो भी पोल्ट्री फार्मिंग करने के बारे में इच्छुक होते हैं, सीधी सी बात है वो पोल्ट्री फार्मिंग करने के बारे में इसलिए इच्छुक होते हैं क्योंकि ये पोल्ट्री का बिजनेस उन लोगों को बहुत ही आसान लगता है। मतलब क्या करना है भैया, रेडीमेड चिक्स मिलते हैं लेके आ जाओ, रेडीमेड फीड मिलता है, रेडीमेड मेडिसिन मिलती है, मुर्गियों को दाना खिला लो, थोड़ी बहुत मेडिसिन दे लो, वो 1 किलो का 2 किलो का हो जाता है, मार्केट में उसको बेच दो। करना ही क्या है, बहुत ही आसान ये चीज लगती है पोल्ट्री फार्मिंग करना। इसी कारण एज कम्पेयर टू गोट फार्मिंग और एज कम्पेयर टू डेयरी फार्मिंग बहुत ज्यादा मात्रा में पोल्ट्री फार्मिंग करने वाले लोगों की संख्या ज्यादा है। इसी कारण क्या होता है, अगर 10 फार्मर 1-1 हजार मुर्गियां पालते हैं, ठीक है, इसका सीधा सा मतलब है 10,000 मुर्गियों का प्रोडक्शन हो रहा है महीने भर के भीतर में। ठीक है, मार्केट को अगर महीने भर के भीतर में 10,000 मुर्गियों की अगर डिमांड है तो ऐसे में क्या होता है, मार्केट को भी एक अच्छा रेट मिल जाता है, सस्ता रेट मिल जाता है और साथ ही साथ 10 फार्मर 10,000 मुर्गियों का प्रोडक्शन लेते हैं 1 महीने में तो उनको भी एक अच्छा खासा रेट मिल जाता है, क्योंकि यहाँ पर जो फॉर्मूला होता है वो बैलेंस होता है सप्लाई और डिमांड का। ठीक है, लेकिन अभी क्या हो रहा है कि पोल्ट्री फार्मिंग को बहुत ही आसान लोग समझ रहे हैं करना। इसी कारण क्या हो रहा है कि डिमांड के मुकाबले सप्लाई ज्यादा हो रहा है। क्यों हो रहा है, क्योंकि बहुत सारे नए पोल्ट्री फार्मर जिनकी जरूरत अभी की सिचुएशन नहीं भी है, ऐसे भी लोग पोल्ट्री फार्मिंग के बिजनेस में आ रहा है क्योंकि वो लोग पोल्ट्री फार्मिंग के बिजनेस को बहुत ही आसान समझते हैं। ठीक है, तो ऐसे में क्या होता है कि 10 लोग 10,000 मुर्गियों का प्रोडक्शन तो ले ही रहे हैं, उसके बाद वही सिचुएशन में वही टाइम पर और से नए 10 लोग जुड़ जाते हैं। ठीक है, तो ऐसे में क्या होता है, टोटली 10 पुराने लोग और 10 नए लोग, इस तरीके से 20 लोग काम करते हैं और 20,000 मुर्गियों का प्रोडक्शन होता है। लेकिन मार्केट को जरूरत होती है सिर्फ और सिर्फ 10,000 मुर्गियों की। तो ऐसे में क्या होता है, जो पुराने 10 लोग तो प्रॉफिट नहीं कमाते, साथ ही साथ नए 10 लोग भी प्रॉफिट नहीं कमाते। इसका मतलब क्या होता है, ना तुम खाओ ना हम खाओ। ठीक है, तो इसीलिए मैं बोल रहा हूं कि ये सिचुएशन आगे भी जाकर हो सकती है, आगे भी जाकर ये सिचुएशन रहेगी। तो ऐसे में जो फार्मर नए स्ट्रेटेजी को अपनाएगा, अपने दिमाग का इस्तेमाल करेगा, वही जाकर पोल्ट्री फार्मिंग में प्रॉफिट कमा पाएगा। हालांकि अगर देखा जाए तो अगर आप मैनेजमेंट अच्छे से करते हो, अगर आपको मुर्गियों की परख है प्रॉपरली, तो बहुत ही आसान है पोल्ट्री फार्मिंग का बिजनेस करना। जी हाँ दोस्तों, पोल्ट्री फार्मिंग करना बहुत ही आसान है अगर आपको प्रॉपरली मैनेजमेंट या फिर मुर्गियों की नस से आप अगर वाकिफ हो तो। अदरवाइज ये आपको घाटे की तरफ लेके जा सकता है। ऐसे में मैं इसलिए बोल रहा हूं कि 2021 में आपको 2021 के नई स्ट्रेटेजी को अपनाना पड़ेगा। स्ट्रेटेजी वही रहेगी, लेकिन नई स्ट्रेटेजी इसलिए बोल रहा हूं क्योंकि स्ट्रेटेजी सुनना, मैं वीडियो के माध्यम से आपको स्ट्रेटेजी बता रहा हूं, आपने सुना और उस पर अमल नहीं किया।
तो भैया वो स्ट्रैटेजी फेल हो गई। इसलिए मैं नई स्ट्रैटेजी इसी को बोल रहा हूँ कि भैया मैं आज की इस वीडियो में आपको स्ट्रैटेजी बताऊंगा। जो भी फार्मर कल से ही उस पर अमल करना चालू कर देगा वही उसकी स्ट्रैटेजी खुद की हो जाएगी। स्ट्रैटेजी सीधी सी बात है दोस्तों, 75% जो भी प्रोडक्शन कॉस्ट आती है वो सिर्फ और सिर्फ हमारे पोल्ट्री फार्म में फीड की आती है। ऐसे में 2021 में साल भर तक के अगर आपको प्रॉफिट कमाना है, देसी मुर्गियों की मैं बात कर रहा हूँ या फिर ब्रॉयलर की भी आप कह सकते हो, अगर आप खुद का फीड खुद बनाते हो, ठीक है, या फिर लो कॉस्ट फीड के अरेंजमेंट करा के अपने मुर्गियों को खिलाते हो, तो ऐसे में बाकी फार्मर्स के मुकाबले आपकी मुर्गियों की जो भी प्रोडक्शन कॉस्ट होगी वो बहुत बहुत कम होगी। इसी कारण इनकेस इन फ्यूचर अगर आपको रेट कम भी मिलता है तो बाकी का फार्मर, जैसे कि मान के चले किसी फार्मर की प्रोडक्शन कॉस्ट होती है जो 1 किलो वाले मुर्गी की अगर 130 रुपीज है डीपी क्रॉस की, मान के चलिए, क्योंकि सभी जन एक ही प्राइस में चिक्स का रेट ले रहे, मतलब एक ही चिक्स के रेट में पूरे के पूरे चिक्स खरीद रहे हैं और एक ही रेट में भी आपको मुर्गी का दाना भी मिल जाता है, मेडिसिन की कॉस्ट भी उतनी रहती है, वैक्सीन की कॉस्ट भी उतनी ही रहती है। ऐसे में ऑल ओवर इंडिया, ऑल ओवर महाराष्ट्र जो भी है, जो 1 किलो की जो प्रोडक्शन कॉस्ट होती है डीपी क्रॉस मुर्गियों की या फिर दूसरे किसी ब्रीड की समझ की चले, वो कम, मतलब लगभग सेम होती है। अगर आप सेम तरीके की, सेम क्राइटेरिया की ब्रीड अगर अपने पोल्ट्री फार्म पर पालते हो तो ऐसे में क्या होता है कि मान के चले 130 रुपए अगर आपकी प्रोडक्शन कॉस्ट आ रही है तो फार्मर क्या सोचता है, कम से कम होलसेल रेट हमें 150 रुपीज का मिलना चाहिए, ठीक है। इनकेस अगर रेट डाउन होने की वजह से, जैसे कि मैंने आपको ये 10 पुराने फार्मर और 10 नए फार्मर वाली सिचुएशन बताई, वो सिचुएशन की वजह से अगर मान के चले 120 रुपए 130 रुपए का अगर रेट चल रहा है ना दोस्तों, तो थोड़ी देर तक क्या अपने बर्ड्स को होल्डिंग करने के बाद अपने बैच को नहीं बेचते लोग, लेकिन एक सर्टेन सिचुएशन आने के बाद उनको वो रेट में माल निकालना ही पड़ता है, क्योंकि आगे जाकर उनके प्रोडक्शन बहुत बढ़ जाती है अगर वो 90 या फिर 100 दिन के ऊपर में अपने बर्ड्स को पालते हैं। तो इसी कारण अगर आप लो कॉस्ट फीड के अरेंजमेंट कराने में सक्सेसफुल हो जाते हो, खुद का फीड खुद बनाने में सक्सेसफुल हो जाते हो, जिससे कि क्या होगा कि आपका जो फीडिंग का खर्चा होगा बहुत हद तक कम हो जाएगा। जहां पर रेडीमेड, मतलब बना बनाया हुआ चिक्स खरीदने में, बना बनाया हुआ रेडीमेड कंपनी का फीड खिलाने में और महंगे महंगे मेडिसिन का इस्तेमाल करने की वजह से जहां पर दूसरे फार्मर्स की प्रोडक्शन कॉस्ट 130 रुपए तक के आती है, वहीं पर अगर आप खुद का फीड खुद बनाते हो और साथ ही साथ उसको लो कॉस्ट फीड की अरेंजमेंट करा के अपने मुर्गियों को खिलाते हो, तो ऐसे में आपकी जो भी 1 किलो की मुर्गी बनेगी वो 90 रुपए से लेकर मैक्सिमम टू मैक्सिमम 100 रुपए में बनेगी। ऐसे में अगर आपको 130 रुपए का होलसेल रेट मिलता है, बाकी फार्मर उनकी 130 रुपए की प्रोडक्शन कॉस्ट होती है, तो उनको एक तो नुकसान होगा या फिर मुद्दल को मुद्दल उनको पैसे वापस मिलेंगे। लेकिन यहां पर आपने अपने खुद के फीड की निर्मित की है और साथ ही साथ लो कॉस्ट फीड अपने मुर्गियों को खिलाया है, जिसके कारण आपकी 1 किलो की मुर्गी की प्रोडक्शन कॉस्ट 100 रुपए के आसपास में है। इसी कारण अगर मार्केट में 130 रुपए का भी रेट अगर आपको मिलता है, फिर भी आप 30 रुपए से लेकर 35 रुपए पर 1 किलो पर 1 एक मुर्गी के पीछे प्रॉफिट कमा रहे हो। तो यही स्ट्रैटेजी को अपनाना है। ये स्ट्रैटेजी कोई नई नहीं है, लेकिन 2021 में आपको इसको अमल में लाना है। सिर्फ वीडियो देखना, सुनना और उसको भूल जाना, अगर ऐसे ही करते बैठोगे तो आज जो सिचुएशन में आप फंसे हुए हो, जो रेट के समस्याओं को आप देख रहे हो, यही सिचुएशन आगे भी आ सकती है। बिजनेस से भैया लॉस भी होगा, प्रॉफिट भी होगा, लेकिन मैं आपको कांस्टेंट प्रॉफिट में कैसे रहा जाए उसके बारे में बता रहा हूं। जो भाई ये वीडियो देखने के बाद उसको अमल करेगा वही प्रॉफिट कमाएगा।